ये ईमेल हमें भेजा है राकेश ने। लिखते हैं, एक हफ्ते से सीने में काफी जलन हो रही है, मुझे कमजोरी से चक्कर भी आ रहे हैं। मैंने सारी सावधानियां बरती जो मुझे पता था। मैंने खास कर सारा फ्लेम निकाल दिया है। अब मुझे थोड़ा आराम लग रहा है, लेकिन मैं अब ये भी थोड़ा कमजोर महसूस कर रहा हूँ। मुझे टेस्ट और स्मेल करने में दिक्कत हो रही है। मुझे कुछ दिनों में सफर भी करना है। डॉक्टर, क्या मैं कंटेजियस हूँ? देखिए, ऐसा है कि जिस तरह से आपने बताया उससे ये लगता है कि आपको कुछ इन्फेक्शन रहा है जो कि अब इम्प्रूव हो रहा है। तो किसी भी तरह का वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है हमें, तो वो कुछ हमारे शरीर में कमज़ोरी तो छोड़ जाता है। तो वीकनेस तो एक बीमारी का भाग है रिकवरी फेज़ का। उसके लिए आप अपना न्यूट्रिशन, खाने पीने का ध्यान रखें, पानी वगैरह ज़्यादा लें, मल्टीविटामिन सप्लीमेंट ले सकते हैं अगर ज़्यादा कमज़ोरी है। इन चीज़ों का ध्यान रखना है। जहाँ तक रही कंटेजियसनेस की बात, तो ऐसे कहना कि आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम थी जिससे कंटेजियस है, वो कहना बहुत मुश्किल है आपके सिर्फ पत्र के बेसिस पे, ईमेल के बेसिस पे। मगर ये जो भी इन्फेक्शंस होते हैं, खांसी, गला ख़राब और ये आम तौर में शुरू के 5-7 दिन होता है जब कंटेजियस होता है। उसके बाद आम तौर पर ये कंटेजियस नहीं होते। अगर आप भी चाहते हैं अपने प्रॉब्लम का सेकंड ओपिनियन हमारे पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स से, तो विजिट कीजिए www.careworldtv.com और क्लिक कीजिए आस्क द डॉक्टर। पूछिए अपने सवाल, जवाब जानने के लिए सब्सक्राइब करें द डेली डॉक्टर और पाइए सेकंड ओपिनियन।